हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल डॉली क्रिएशंस एंड डीआईवाई। आज मैं कुछ बनाने नहीं वाली हूँ। आज एक रिव्यू वीडियो लाई हूँ आपके लिए। मैंने एक प्रोडक्ट मंगवाया था अमेज़ॉन से, तो मुझे लगा कि मुझे आपके साथ शेयर करना चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आप देख सकते हो, ये एक स्टीमर ऑर्डर किया था मैंने अमेज़ॉन से, इस तरीके का। ये सारे ही कलर्स है इस स्टीमर में। तो जिस हिसाब से अभी सिचुएशन चल रही है कोरोना की, तो हम लोग ने एक रूटीन बनाया कि हम लोग रात को स्टीम लेके ही सोते हैं। तो फिर मैंने ये स्टीमर ऑर्डर किया। मेरे पास ऑलरेडी एक स्टीमर था, वो ख़राब हो गया हमारा, तो मैंने ये वाला स्टीमर ऑर्डर किया है। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ स्टीमर किस तरीके से मुझे आया है। ये अलग अलग पार्ट में आया है। आप देख सकते हो, ये इस तरीके से इसमें हमको पानी भरना है। इस तरीके से ये इसका नोज़ल है, इसे बंद करना है। इसमें वाटर लेवल दिया हुआ है। इस तरीके से 3 लेवल्स है, जिसमें भी जितना भी आपको पानी भरना है आप भर कर ये इसे आपको बंद करना है। और फिर इसमें ये जो है पॉइंट, इसमें आपको इस तरीके से नोज़ल्स लगाने हैं। जैसे कि ये फर्स्ट नोज़ल है, 3 नोज़ल आए हैं इसमें मुझे। ये पहला नोज़ल है और ये दूसरा, इस तरीके से इसमें फिट करना है। और हाँ, सबसे बड़ा नोजल है ये और एक नोज़ल है, इस तरीके से फिट करना है। और ये तीसरा वाला है। इसे आप फेशियल अगर आप कर रहे हो तो फेशियल के समय इसे यूज़ कर सकते हो। इस तरीके से ये फिट हो जाएगा इस पे। और अगर आपको स्टीम लेना है या फिर हेयर, अगर आपको हेयर स्पा करना है, उसके लिए आप ये नोज़ल यूज़ कर सकते हो। और स्टीम लेने के लिए ये वाला नोज़ल आप यूज़ कर सकते हो। तो चलो अब फटाफट से मैं ये यूज़ करके बताती हूँ। मैं खुद अभी देखूँगी कि ये किस तरीके से वर्क करेगा। मेरे को भी नहीं पता, क्योंकि मैंने भी नहीं चलाया वीडियो के चक्कर में। आप देख सकते हो इस तरीके से ये स्टीमर पूरा आया है। ये है उसका मेन बकेट जिसमें हम पानी भरेंगे। और ये पहला फर्स्ट नोज़ल है, ये सेकंड नोज़ल है और ये थर्ड नोज़ल है। इस तरीके से 3 नोज़ल आए हैं इसके साथ। तो इस तरीके से इसे ओपन करके इसमें हमें पानी भरना है। देख सकते हो मैंने इतना पानी इसमें भरा है। थोड़ा और कर देती हूँ मैं। और अब मैं इसे बंद कर दूंगी। इस तरीके से पहले ये नोज़ल यूज़ करके मैं देखती हूँ। इस तरीके से नोज़ल लगा के हमें ये स्टीमर ऑन करना है। और कुछ ये 2-3 मिनट लेगा इसे गर्म होने में। और इसके बाद इसमें से आप देख सकते हो स्टीम निकलेगी। तो इसे 2-3 मिनट लगेंगे गर्म होने में और बाद में इसमें से स्टीम निकलना शुरू हो जाएंगी। और अगर मैं इसके प्लास्टिक क्वालिटी की बात करूँ तो इसका प्लास्टिक क्वालिटी ठीक ठीक सा है, बहुत ज़्यादा अच्छा भी नहीं है और बुरा भी नहीं है। और वैसे भी 300 रुपये में हम क्या एक्सपेक्ट करेंगे इनसे। तो मुझे ये अच्छा लगा है, यूज़फुल है। अगर आप लेना चाहते हो तो आप बिल्कुल इसे ले सकते हो।
इस तरीके के बॉक्स में ये स्टीमर मुझे आया था, तो मैं आपको बॉक्स भी दिखा दे रही हूँ इसका। इस तरीके से इसमें सभी कुछ लिखा हुआ है, आप देख सकते हो। और इसमें इस तरीके से इसकी प्राइस इसमें 620 लिखी है, पर ये मुझे 305 रुपये में मिला है। तो अगर आप इसे परचेस करना चाहते हो तो मैं पूरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका डिटेल डाल दूँगी, आप वहाँ से इसकी लिंक चेक कर सकते हो। और अगर आपको ये स्टीमर ऑर्डर करना है तो इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया, आप वहाँ से चेक कर सकते हो। और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर कीजिए। मिलते हैं हम लोग आपको नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन बाय बाय।